हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन इन्फॉर्मेशन पर। आज की वीडियो में हम बात करते हैं होपिन सिरप के बारे में। तो संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास एक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो बात करते हैं होपिन सिरप के बारे में। होपिन सिरप एक संडू फार्मास्यूटिकल आयुर्वेदिक कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है, जो कि एक नामचीन कंपनी है जो बहुत ही सारे आयुर्वेदिक प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल करती है। होपिन के एक कप सिरप होता है जिसमें विभिन्न प्रकार के इंग्रेडिएंट्स आयुर्वेदिक अवेलेबल होते हैं, जैसे कि अदरक, तुलसी, मोठ, नीम आदि के तत्व अवेलेबल होते हैं। उसके कारण ये होपिन सिरप बनी होती है। इसका उपयोग खांसी के रूप में होता है। यह बहुत ही इफ़ेक्टिव और शानदार रिजल्ट देती हैं। अगर ज़्यादा कफ जमा है तो आप इसका यूज 3 बार भी कर सकते हो। एक डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन द्वारा लिखा गया एक स्टैंडर्ड प्रोडक्ट होता है जिससे आप विदाउट प्रिस्क्रिप्शन के बिना भी इसका उपयोग कर सकते हैं। यदि यह बच्चों में भी आपके खांसी है तो उसका 2-2 ml 2 बार इसे आप दे सकते हो। यह आयुर्वेदिक सिरप होती है पर इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा होता है। इसका खांसी के रूप में बहुत ही यूज होता है। अगर आपके अंदर कफ जमा हुआ है तो आप इसका 5 ml 3 बार इसका डोज ले सकते हो बड़े के लिए, और आप इसे लेने के बाद 10 मिनट तक पानी ना पिए। होपिन सिरप को आप खाने के बाद या खाने के पहले भी ले सकते हो, और अगर याद रहे इसे लेने के बाद आप 10 मिनट तक ठंडा पानी ना पिए। होपिन एक कफ सिरप एक बहुत ही पुराना प्रोडक्ट है जो बहुत ही असरदार और बॉडी के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। होपिन सिरप आपको हर मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल मिल जाएगा। होपिन सिरप के कुछ साइड इफेक्ट भी हैं, जैसे कि डायरिया, पेट में गैस बनना आदि। होपिन सिरप के बारे में कुछ भी डाउट हो तो हमारे कमेंट सेक्शन में बता दे। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखें। थैंक यू फॉर माई वॉचिंग वीडियो। थैंक यू दोस्तों।